ओके, एक बिल्ली को आधा, ठीक है। ये दिस इज विस्कस 2 to 12 months in gravy, chicken gravy this is, okay। now यहाँ पे थोड़ा डाल दिए ऐसा करके, यहाँ पे थोड़ा जूस। तो 2 बिल्लियों के लिए 1 पैकेट काफ़ी है एक टाइम। एंड now we have this medicine पेट में दर्द नहीं होने के लिए, और just 3-4 drops, just 3-4 drops, okay। now stir this, मिक्स कर दो अच्छे से। और ये भूखे रहेंगे जब भी डालना, तो ये पूरा खा लेंगे, ठीक है। इसके साथ दवा भी चले जाएगी पेट में, फाइन, ओके।